अभय सिंह तेवतिया और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि रनिंग से पहले कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए। क्योंकि रनिंग से पहले एक्सरसाइज करने से आपको बहुत सारे फायदे होते हैं। रनिंग से पहले मतलब वर्कआउट से पहले, वार्म अप के बाद और वर्कआउट से पहले। वार्म अप जो हम हल्का हल्का अपना शरीर गर्म करते हैं उसे हम वार्म अप कहते हैं। वार्म अप की ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, वहाँ आप जाके देख सकते हैं। और वर्कआउट से पहले आप जो रनिंग करते वो एक्सरसाइज करते हो वह करनी काफ़ी ज़रूरी होती है। क्योंकि उससे ना आपकी जो मसल्स में जो भी पेन होता है या मसल्स कोई भी टाइट होती है या कोई ऐसी मसल जो आपकी कभी खुलती नहीं है, जैसे बहुतों के कमेंट आते हैं कि भाई मेरे लॉन्ग स्टेप नहीं आते या मेरी हैंड मूवमेंट नहीं होती या मेरे हिप नहीं चलते, हिप पेन हो जाते हैं या मेरी नेक पेन हो जाती है। तो अगर आप वर्कआउट से पहले ये एक्सरसाइज करते हो तो गारंटी 100% आपके जितने भी प्रॉब्लम है सब दूर हो जाएंगे। क्योंकि रोज एक्सरसाइज करने से आप पूरी बॉडी अपर से लेकर लोअर तक अगर आप उसे एक्सरसाइज करोगे तो वो जितने भी नस है, जितने भी हार्मोन्स हैं, जितने भी आप मसल्स कह सकते हो वह सब खुल जाएंगे, ठीक है, ओपन हो जाएंगे, जिससे आपकी मूवमेंट ठीक होगी। ठीक है, आपने देखा होगा बहुत जितने भी एथलीट हैं अच्छे सब पहले ना मैंने वर्कआउट से पहले ना एक्सरसाइज करते हैं। वह इसलिए करते हैं ताकि कोई भी पेन ना हो, बाद में कोई इंजरी हो ना, और बल्कि में फ़ायदा और मिले। ठीक है, एक्सरसाइज करने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है, तो ये एक्सरसाइज करनी ज़रूरी होती है। तो इस वीडियो में सब कवर करूँगा एक्सरसाइज, जितनी भी एक्सरसाइज हैं। तो बने रहे इस वीडियो पे और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी फिटनेस, स्पोर्ट्स और आर्मी वाली वीडियोस हम निकालते रहते हैं, और इस वीडियो को लाइक कर देना।
ये जितनी भी एक्सरसाइज हैं इन्हें रोज करोगे अपने वर्कआउट से पहले, वार्म अप के बाद और वर्कआउट से पहले अगर आप इन्हें रोज करते हो तो गारंटी आपको काफी फायदा मिलेगा। 1600, 400, 800 जितना भी आप वर्कआउट करते हो, बल्कि में आपका टाइम भी टूट जाएगा। आप देखना गारंटी 100% आपकी जितने भी स्टेपिंग है उसमें काफी फायदा मिलेगा। स्टेपिंग जितनी भी लाइनिंग में आ जाएगी, हैंड मूवमेंट ठीक होने लग जाएगी, पेट अच्छा हो जाएगा। पेट मतलब जो ये कहते हैं ना मेरा भाई पेट बाहर निकला हुआ है, मैं इतनी रनिंग करता हूँ फिर भी नहीं होता, भाई एक्सरसाइज करनी चाहिए। काफ़ी एक्सरसाइज होती हैं जो करनी चाहिए और मैंने इस वीडियो में सारी एक्सरसाइज कवर करी है। ये वीडियो रोज करना, गारंटी इंप्रूवमेंट मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही है। चैनल सब्सक्राइब कर लेना और लाइक कर देना। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर लाऊं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।